नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। तो गाइस, इस वीडियो में आपको वायरलेस ईयरबड्स की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू बताऊंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, मैंने ये i7s TWS वायरलेस ईयरबड्स मॉल 91 से परचेज किया है। मैं आपको इसके बारे में कुछ डिटेल्स दूंगा। तो गाइस, ये 5 कलर में आते हैं। मैंने वाइट में परचेज किया है और ये एप्पल के ईयरबड्स की कॉपी की गई है। और ये मॉडल i7s TWS है। ये इसकी स्पेसिफिकेशन है। ये मेड इन चाइना है और ये मोबाइल और आईपैड और आईफोन में भी सपोर्ट करता है। ये iOS एंड एंड्रॉयड डिवाइसेस में सपोर्टेबल है। और इससे बैटरी कैपेसिटी 65 mAh और 950 mAh की है। और इसमें सब झूठ लिखा गया है। और इसे चार्जिंग 1 या 2 घंटे में होता है। तो इसको मैं खोलता हूँ और इससे भी आप वॉइस कॉलिंग कर सकते हैं और इससे आप आसानी से बात कर सकते हैं और म्यूजिक सुन सकते हैं। तो खोलते हैं इसको। खोलने में ये इसका है बॉक्स। इसे चालू करने पर ये चालू हो जाता है। और इसमें ये 2 है और ये साइज में थोड़े बड़े हैं। आईफोन के आते हैं वो थोड़े छोटे आते हैं। और इसकी फुल कॉपी की गई है देख के। और इसके साथ ये केस भी आता है जिससे ये चार्जिंग होता है। और ये ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है। और ये केस इधर सपोर्ट होता है, इधर फिर चार्जिंग होता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो तक जय हिंद, वंदे मातरम।